बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब व्यूवर्स, वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल आसिफ टेक प्रो। तो दोस्तों, आपके भी एंड्रॉयड फ़ोन में, किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन में अगर किसी साउंड सिस्टम का इशू आ रहा है या स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप उसको सॉल्व कैसे कर सकेंगे। तो सबसे पहले आपने ये करना होगा कि मोबाइल की सेटिंग में आना होगा। सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके साउंड सिस्टम सेटिंग में आना होगा। ठीक है, साउंड सेटिंग में आने के बाद आपने यहाँ से वॉल्यूम्स को तमाम की तमाम चेक कर लेनी है कि कोई भी वॉल्यूम आपने मिनिमाइज़ करके तो नहीं रखा हुआ। अगर मिनिमाइज़ करके रखो हो तो आपने उसका वॉल्यूम को बढ़ा देना है, फुल कर देना है। उसके बाद आपने यहाँ पर नीचे वाइब्रेट फॉर कॉल्स का इसको भी इनेबल कर देना। उसके बाद इंक्रीज इनकमिंग रिंग टोन इसको भी आपने इनेबल कर देना है। उसके नीचे आपको नजर आ रहा होगा डू नॉट डिस्टर्ब वाला ऑप्शन है, इसको आपने डिसेबल कर देना है। ठीक है, इसको आपने ऑफ ही कर देना है। ठीक है, इसके नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पर जितनी भी रिंग टोन्स हैं इनको आपने चेंज करके रखना और बाकी सेटिंग यहाँ पर आप देख सकते हैं, अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। अब ये तमाम चीज़ें करने के बाद आपने अपने बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपने बिल्कुल स्क्रॉल डाउन करके नीचे सिस्टम पे क्लिक करना है। सिस्टम पे क्लिक करने के बाद आपको सिस्टम अपडेट पे क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद ऑनलाइन अपडेट पे क्लिक करना और कंटिन्यू पे जस्ट क्लिक करना होगा। ठीक है, अब यहाँ पर हमारे जो लास्ट चेक है ये बता रहा है कब हमने चेक किया था, फरवरी 5 को। तो हम यहाँ पर लास्ट इसको चेक कर लेंगे। यहाँ पर जो भी अपडेट आई होगी उसको आपने अपडेट लाजमी कर लेना है। ठीक है, अब यहाँ पर हमने पहले से इसको अपडेट करके रखो है तो आपने चेक कर लेना है। अगर आपका अपडेट नहीं है तो आपने अपडेट करना है। ठीक है, अपडेट करने के बाद आपने ये करना होगा कि आपने पावर बटन को प्रेस किए रखना है और प्रेस करने के बाद पे यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक है पावर ऑफ और दूसरा रीबूट। आपने रीबूट या फिर रीबूट की जगह रीस्टार्ट का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, तो आपने रीस्टार्ट या रीबूट कर लेना है और उसके बाद आपकी प्रॉब्लम इंशाल्लाह सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगती है इसको लाइक कर दे, चैनल आसिफ टेक प्रो को सब्सक्राइब कर दे। मुझे दें इजाजत, अस्सलाम वालेकुम।